दो काम हम कर रहे हैं एक तो सर्वे करता है अमला मतलब रेवेन्यू का हो पंचायत ग्रामीण विकास का हो लेकिन अब हितग्राही जिसके पास घर नहीं है कच्चा घर है वो खुद भी सर्वे कर सकता है मेरी बात सुनी कि नहीं आपने खुद भी सर्वे कर सकता है नहीं कहीं के नाम छोड़ दे कई तरह के परिवर्तन हमने किए थे जैसे पहले छत होती थी तो कहते थे इसको मकान नहीं मिलेगा तो है है वो भी भी अब कच्चे की श्रेणी में कई मकान मिले लेकिन मैं सर्वे की बात कर रहा था आपके पास मोबाइल होना चाहिए आधार नंबर होना चाहिए उस आधार नंबर को आधार नंबर को लॉग इन कीजिए और अपना फोटो खींच लीजिए अपडेट कर दीजिए वो पूरा का पूरा जो ऐप है उसमें जानकारी का जो कालम है वो खुल जाएगा और उसको आप भर दीजिए मतलब मेरी आमदनी पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा नहीं है जो भी शर्त है उन भर तो आपका सर्वे की सूची में नाम आ जाएगा कोई का नाम नहीं आप अपने मोबाइल से अपना स्व सर्वे सेल्फ सर्वे कर सकते हैं। अब एक सवाल उठता है कि करने पे अगर किसी ने गलत कर दिया तो उसका वेरिफिकेशन करवा लेंगे और दादा उस वेरिफिकेशन में हम सेल्फ हेल्प ग्रुप की बहनों को जिम्मेदारी देंगे कि वो वेरिफिकेशन करके मित्रांनो घरकुल यादी तुमचं नाव येत नाही याच्यासाठी सगळ्यात महत्वाचं तुम्हाला काय करायचं तर तुम्ही प्रधानमंत्री आवास योजना ॲपमध्ये जाऊन तुमचं नाव ॲड करू शकता त्यासाठी लागणारे डॉक्युमेंट पुढील प्रमाणे तुम्हाला दिलेले आहे त्यानंतर तुमचं घरकुल मंजूर होईल त्यानंतर हे डॉक्युमेंट प्रस्ताव टाकून तुम्ही पक्का घर बांधू शकता अशा नवनवीन माहितीसाठी आपल्या चॅनलला लाईक सबस्क्राईब कमेंट करायला अजिबात विसरू नका मित्रांनो सबस्क्राईब करायला विसरू